अगर एक दिन के लिए यमराज गांधी जी को इस दुनिया में छोड़ दे तो सबसे पहले गांधी जी ये मीम्स बनाने वाले को अपने साथ ले जाएंगे। गांधी जी, आज आप इतने खुश क्यों हो? आज 15 अगस्त है। आज लड्डू खाने को मिलेगा, मजा आ गया। आज अगर गांधी जी जिंदा होते तो ये वीडियो देखने के बाद यही बोलते, मैंने कितनी मेहनत से ये आजादी दिलाई थी और तुम लोग मेरा ही मीम बनाते हो। क्या इसी दिन के लिए आजादी दिलाई थी? इंडिया के मीम्स अगर अंग्रेज देखते होंगे तो यही बोलते होंगे, आज जब हम लोग 1943 में इंडिया को तोड़ के भाग गया।